कफ सिरप से 18 बच्चों की मौत के बाद केंद्र सरकार हरकत में आई है। आज केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव पुण्य सलिला श्रीवास्तव ने राज्यों के हेल्थ सेक्रेटरीज के साथ मीटिंग की और निर्देश दिया कि दवाओं से जुड़े नियमों का पालन कड़ाई से किया जाए, दवाओं की सैंपलिंग का सिस्टम और सुधारा जाए और जो दवाएं टेस्ट में फेल होती हैं उनके मैन्युफैक्चरर्स के खिलाफ कड़ी कार्रवाई हो। पंजाब और महाराष्ट्र की सरकारों ने भी कोल्ड्रिफ कफ सिरप को अपने यहाँ बैन कर दिया है। यूपी सरकार ने भी इस सिरप पर बैन लगा दिया है। अब ड्रग कंट्रोल्स की टीमें जगह जगह छापेमारी करके दवाओं के स्टॉक के सैंपल्स ले रही हैं। केंद्र सरकार ने कहा, आमतौर पर खांसी जुकाम में कफ सिरप लेने की जरूरत ही नहीं होती, ये 2-3 दिन में खुद ब खुद ठीक हो जाता है और अगर खांसी ज़्यादा हो तो डॉक्टर की सलाह पर ही कफ सिरप लोग लें। लेकिन दुख की बात है कि जिन 18 बच्चों की मौत हुई उन्होंने कोल्ड्रिफ कफ सिरप डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लिया था। सबसे ज़्यादा 16 बच्चों की मौत मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में हुई है। छिंदवाड़ा में अकेले न्यूटन गांव में ही कफ सिरप पीने से 14 बच्चों की जान चली गई। अपने 5 साल के बेटे अदनान को खोने वाले पिता अमीन खान ने बताया कि उनके बेटे को बुखार आया तो उन्होंने डॉक्टर को दिखाया। दवा से बुखार तो कम हो गया, लेकिन बच्चों को खाने पीने में तकलीफ होने लगी। इसके बाद बच्चों को नागपुर ले गए। वहाँ पता लगा कि कोल्ड्रिफ कफ सिरप पीने से बच्चे की किडनी फेल हो गई है। अमीन खान ने कहा, उनका बेटा तो चला गया, लेकिन वो नहीं चाहते किसी और के पिता को अपनी बेटी की डेड बॉडी गोद में उठानी पड़े। इसलिए जहरीली दवा बनाने वालों के खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए। जब उसका एनएसएस में उसका ट्रीटमेंट चल रहा था, सरकारी में ले जाने से पहले, तो उसका 3 डायलिसिस तक तो उसकी हलचल थी। इशारे में हमसे बात करता था वो, इशारे में ऐसा जैसे हम बोलते तो मुंडी हिलाता था वो। 4था डायलिसिस जब उसका हुआ तो वो अनकॉन्शियस हो गया था सर। वो अनकॉन्शियस के साथ जब हमने हलचल करा, उसकी आँख खुली की खुली रह गई। फिर डॉक्टर लोग ने उसके आँख में पट्टी वगैरह लगाए। उसके वजह से ना हमारे बच्चे ने हलचल करा ना कुछ करा। हम लोग के दिल में ऐसा डर बैठ गया कि हम हमारे बच्चों को लेके जा पाएंगे कि नहीं जा पाएंगे। अपने उम्मीद खो दिए थे सर। और 7 तारीख को हमने अपने बच्चों को मैंने अपने हाथ में लेके आया सर। मेरा दिल ऐसा फटा था कि मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ। मैं ध्यान नहीं कर सकता था। मैंने अपने गोद में अपने बच्चे को लाया सर। उनको डॉक्टर प्रवीण सोनी ने कोल्ड्रिफ ही प्रिस्क्राइब किया था? जी, पर्ची में लिखा है सर। कोल्ड्रिफ सिरप लिखा था सर, उसमें पैरासीटामोल की गोली थी, उसमें पैरासीटामोल लिखा था उसमें, और कोल्ड्रिफ सिरप नाम से है वो सर।